अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? तबीयत से ठीक है। मैं मोहम्मद फरहान ते संडे पे यूट्यूब चैनल फरहान ब्लॉग। दोस्तों रमज़ान का चौथा रोज़ा मुबारक थी गया दे दे रमज़ान दे रोज़े की बरकत नाल अज करने व्लॉग स्टार्ट था। मेरे नाल है मेरा छोटा सोत्र अब्दुल्ला खान उधर देख अज अस करने व्लॉग स्टार्ट। वेलकम बैक दोस्तों आज मैं तो खुशखबरी सुनावना है। ते खुशखबरी के नाल ही मैं बहुत एक्साइटेड हाँ। तो वही तो मैं खुशखबरी दिखे सा दे तुम भी बड़े खुश थी सो दे बाकी तो दिखेंदा पे केड़ी खुशखबरी है, वेट करो दोस्तों। खुशखबरी सुनावन के पहले मैं तो एक पैगाम देगी ना। जो पैगाम है भाई हूँ सारी वीडियो दे व्यूवरशिप भी माशाल्लाह सही है तो सब्सक्राइबर भी सही है। पिछली वीडियो में आके आई लेकिन हूँ चंद भी मैंने बहुत बड़ी सपोर्ट की थी। थोड़ा दिल तो शुक्रिया अदा करे ना इवें सपोर्ट करें दे रहा सो सा कोई फायदा थी सी। तो दोस्तों सपोर्ट डाढ़ी की करो दोस्तों। खुशखबरी ये है जो असा की मोटरसाइकिल ब्रांड दे यामा 11 मॉडल है। मैं तो दिखे ना जो भाई कितना है यामा मोटरसाइकिल 11 मॉडल देख सकते तो बहुत प्यारा लगसी। मैं तो माशाल्लाह जिंद कड़ी खड़े मेरी था दोस्तों। मेरे पीछे खड़े यामा मोटरसाइकिल यो संगी दे हूँ मैं तो दिखे ना बयां जो भाई इनकी क्या कंडीशन है दोस्तों। ये सारा यामा मोटरसाइकिल है। ये देखो टैंकी सही है माशाल्लाह। सीट गिनो दे मजी तक में भी दिखे ना पिया। पिछली शाख चैन कवर टायर रिम देखो हेड इंजन देखो अगू माशाल्लाह कारपेटर देखो अगला माटी गार्ड द जिंद कड़ी खड़े अगली हेडलाइट टायर अगला दरी माठा है बाकी सही है। इस साइड चेक करो टैंकी इंजन चेक करो सलेंसर मजीद तो को भाई शहर खेंदा पिया भी चीज़ें देख गिनो माशाल्लाह तुसा देख दोस्तों। तोर वास्ते खुशखबरी ये है जो सही आमा गिदा तो मैं दिखाना चाहना हम तुसा देख गिदा से तुसा इनकी कंडीशन भी देख गिदी सी दे ताको कैसा लगे इनकी कंडीशन वगैरह कमेंट जरूर डिसाइड। मिलते हैं कि नेक्स्ट सारी वीडियो अच्छी लगी सारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। तो अल्लाह हाफिज़।